अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स माई सेल्फ अवैस अवैस मेरा ताल्लुक लाहौर से है और अभी मैं नई ब्लॉगिंग शुरू कर रहा हूँ। तो उम्मीद होगा कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स मेरा दरअसल लिंक है असील मुर्गों के साथ और काफ़ी देर का मैं शौकीन भी हूँ, काफ़ी अर्से से मैं शौकीन भी कर रहा हूँ, शौक भी कर रहा हूँ, क्योंकि तकरीबन 4-5 साल हो गए मैं शौक कर रहा हूँ। उम्मीद होगा कि आप सब खैरियत से होंगे, सब फिट फाट होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ ईमान में होंगे। आपसे मैं थोड़ी सी अपनी डिटेल्स शेयर करना चाह रहा हूँ कि मेरे पास तकरीबन आज से 4 साल पहले एक मुर्गा था। 4 साल पहले मुर्गा था प्रमोद और काफ़ी माशाल्लाह अच्छा हिटर भी था, हार्ड हिटर भी था, प्रमोद था, लेकिन वो कमाल की फ़ाइट करता था। मैंने कि उसने फ़ाइट करनी है ना, तो वो अगर मैदान में छोड़ दिया हमने तो इस तरह करता था कि उसका पहला पानी होता था 12 मिनट का, पहले पानी में 8 मिनट के बाद उसने मुर्गे से वैल करना, वैल करके आके मौके पे उसने बसेल पे लात देनी और मुर्गा उधर डैमेज कर देना। बड़े से बड़ा मुर्गा तोड़ना था। चले वक्त की नज़ाकत के साथ साथ वो मुर्गे को अटैक हुआ, वो मर गया। चले दुख है उस बात का, लेकिन अभी उसके पास उसकी नस्ल है मेरे पास और माशाल्लाह आउट क्लास नस्ल है और वही क्वालिटीज़ है उसमें, वही मतलब कि जिस तरह का जानवर है अच्छी क्वालिटी वाला वही चीज़ है मेरे पास। और इंशाल्लाह आपको शौक करवाता हूँ, आपको शौक भी मज़ेदार लगेगा, शौक भी अच्छा लगेगा। और ये जानवर दिखाने का मकसद ये होता है कि आपके एक्सपीरियंस में इजाफा हो, आप अच्छे से अच्छा असील परखने में, लेने में, बाय करने में आपकी दिमागी सलाहियत बढ़े। आपको इल्म हो कि असील में ये क्वालिटीज़ होती हैं, असील इस तरह का होता है और इस तरह के मतलब के तरीक़ाकार होता है। देखा जाए तो इस टाइम उसका मेरे पास पोतरा खड़ा हुआ है, बेटा तो नहीं है लेकिन पोतरा खड़ा हुआ है, ठीक है। बेटा है लेकिन क्रॉसिस में, 2-3 मुर्गों क्रॉस में, लेकिन उसका पोतरा है मेरे पास। और आपको इंशाल्लाह शौक करवाता हूँ उस बच्चे का एज इट इज़ सेम सेम अपने दादे की तरह, लेकिन थोड़ा सा ताज गिरा हुआ और मतलब कि 70% दादे पे है और 30% वो मादी पे चले गए। तो आपका इंशाल्लाह शौक करवाता हूँ, आप देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये देखें, ये उसका पोतरा है। जानवर माशाल्लाह क्वालिटी वाला जानवर है और शौक करने वाला जानवर है। आपको जानवर की मैं आँख दिखाता हूँ, आप आँख देखिए इसकी, माशाल्लाह पुराने असीलों वाली आँख है इसकी, पुराने असीलों वाली। ताज थोड़ा सा गिरा हुआ है लेकिन ताज अपनी मैदान में रहेगा ना तो बहुत खूबसूरत जानवर है, खिली ताज़ा जानवर है। ये पिंजरे में रहने की वजह से ना इसका ताज गिर गया और माशाल्लाह लाखा रंग है, लाखा रंग है। आप नलियों को शौक करें माशाल्लाह। प्रमोस और अभी दाल में पट्ठा और जान का माशाल्लाह तकरीबन 27-28 और 300 ग्राम का मोरा है। अच्छा जानवर है, डबल हड्डी मतलब कि हड्डी का जानवर है, अच्छी हड्डी का, और जोड़ वगैरह गंड जोड़ वगैरह सब फिट फाट है। पलों का शौक करें आप। अभी ये पट्ठों वाली क्रीज थी, अभी इसने नई क्रीज करनी है, ये भी देख सकते हैं आप। ये ओवरऑल पट्ठा, ओवरऑल इधर से चेहरे का शौक है। इसकी 1 या 2 दफ़ा मैंने तपनी भी ली है, माशाल्लाह तपनी में काफ़ी हार्ड हिट हो रहा है, काफ़ी हार्ड हिट और जानवर क्वालिटी वाला जानवर। इसके बच्चे भी इंशाल्लाह वैली है, ये भी अपने दादी की तरह वैली है, वैल करके मारता है, सेल पे मारता है। और कुछ जानवर होते हैं जो गुस्से से मारते हैं, लेकिन ये हंस के मारता है, मतलब कि एक जानवर मस्ती में नहीं लड़ता, मस्ती से लड़ता है कि अगले जानवर को थका भी देगा और खुद भी मस्त रहेगा कि यार मैंने अगले को तोड़ दिया। अभी आपको छोड़ के शौक कराते हैं, आप इंशाल्लाह शौक कीजिए इसका। ये पट्ठा चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। क्योंकि ना मौसमियाती ख़राबी के साथ ना तो 2 या 3 दिन मौसमियाती ख़राबी नहीं है जिनकी वजह से मैं वीडियो ब्लॉग में डाल सका, क्योंकि मौसम ख़राब था जिनकी वजह से मैं वीडियो ब्लॉग में डाल सका। आपके सामने माशाल्लाह इंशाल्लाह आप हमारे साथ रहें, आपको जानवर का शौक भी करवाते रहेंगे और आपके एक्सपीरियंस में इजाफा भी करते रहेंगे और आपका दिल लगाए भी हम दिल जो भी करते रहेंगे। इंशाल्लाह हमारे साथ रहिएगा। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह।